विधायक हरीश धामी ने धारचूला में अधिकारियों के संघ की बैठक, आपदाग्रस्त क्षेत्र का किया स्थलीय निरीक्षण। विधायक हरीश धामी ने पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस में विभागीय अधिकारियों के संग बैठक कर एलधारा व मल्ली बाजार में होने वाले निर्माण कार्यों की जानकारी लेते हुए सही समय पर निर्माण कार्य पूरा करने के लिए निर्देशित किया। उन्होंने बताया कि आपदाग्रस्त मल्ली बाजार में शुक्रवार रात से कार्य कराया जाएगा, साथ ही एलधारा में भी जल्दी ही निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा। विधायक हरीश धामी ने एलधारा व मल्ली बाजार के आपदाग्रस्त क्षेत्र का विभागीय अधिकारियों के साथ स्थलीय निरीक्षण भी किया। टेंडर हो गया है और पेपर वगैरह तो की प्रगति जारी है, लेकिन उसके द्वारा जो है मशीनें वगैरह लाई जा रही हैं। तो सबसे पहले वो मल्ली बाजार में गैबियन वगैरह का ये वायर ग्रेड और मट्टी वगैरह हटाने का, जो बड़ा पत्थर है उसे हटाने का कार्य करेगा और धीरे धीरे करके प्रोग्रेस हमारी स्पीडअप होती जाएगी। तो इसके लिए सभी का सहयोग चाहिए हमें। थैंक यू। सीवर लीकेज होने पर नगरपालिका ने धारचूला में 11 लोगों का काटा 20,000 का चालान। नगरपालिका के अधिशासी अधिकारी पीएस बोरा के नेतृत्व में पालिका के विभिन्न क्षेत्रों में स्वच्छता को लेकर सघन चेकिंग अभियान चलाया गया। चेकिंग के दौरान 11 लोगों का सीवर लीकेज होने पर पालिका के द्वारा 11 लोगों का 20,000 का चालान काटा गया। अधिशासी अधिकारी ने कहा कि स्वच्छता को लेकर लापरवाही बरतने वालों पर सख्त कार्रवाई आगे भी जारी रहेगी। उन्होंने नगरवासियों से स्वच्छता के लिए नगरपालिका को सहयोग करने की अपील भी की। आगामी होली व शब-ए-बारात पर्व को शांतिपूर्वक मनाए जाने हेतु पुलिस ने किया शांति व अमन गोष्ठी का आयोजन। होली व शब-ए-बारात पर्वों को सकुशल संपन्न कराए जाने के संबंध में पुलिस अधीक्षक लोकेश्वर सिंह के आदेशानुसार प्रभारी थाना अध्यक्ष नाचनी चंदन सिंह द्वारा क्षेत्र के समस्त समुदाय के गणमान्य व्यक्तियों, व्यापारियों, सीएलजी सदस्यों के साथ आपसी भाईचारा, सौहार्द व शांति एवं कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए गोष्ठी का आयोजन किया गया। गोष्ठी के दौरान उपस्थित लोगों की समस्याएं, सुझाव सुने गए एवं आगामी त्योहार के दौरान शांति एवं कानून व्यवस्था बनाए रखने हेतु बताया गया। सभी व्यापारियों, दुकान प्रतिष्ठान स्वामियों को निर्देशित किया गया कि आगामी त्योहारों के दौरान अपने अपनी दुकान कॉम्प्लेक्स में सीसीटीवी अनिवार्य रूप से सुचारू रखें। सभी को आपसी भाईचारे के साथ उक्त पर्वों को शांतिपूर्वक मनाने हेतु अपील की गई। त्योहारों के दौरान हुड़दंग कर शांति व्यवस्था भंग करने वालों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई अमल में लाए जाने की जानकारी भी दी। आपदाग्रस्त एलधारा व मल्ली बाजार में निर्माण के लिए 20 करोड़ की स्वीकृति देने पर विधायक हरीश धामी ने मुख्यमंत्री पुष्कर धामी का जताया आभार। विधायक हरीश धामी ने धारचूला में एलधारा व मल्ली बाजार के आपदाग्रस्त क्षेत्र में सुरक्षा निर्माण कार्य के लिए 20 करोड़ की राशि स्वीकृत करने के लिए मुख्यमंत्री पुष्कर धामी का आभार जताया। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री के द्वारा कार्य के लिए जरूरत पड़ने पर और धनराशि उपलब्ध कराने का आश्वासन दिया गया है। से शुरू कर रहे हैं और 2 दिन बाद एलधारा ऊपर भी काम शुरू हो जाएगा और मैं इसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने धारचूला की जनता की पीड़ा को देखा और शायद यही पीड़ा अगर पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र जी अगर उसमें देख लेते 2018 में जब शुरुआत हुई 18-19 में, तो निश्चित तौर पर आज ये स्थिति नहीं होती और हमारा धारचूला यथावत रहता। लेकिन मैं वर्तमान मुख्यमंत्री का समस्त धारचूला की जनता की ओर से धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने तत्काल इसके लिए धन आवंटन किया है और उन्होंने मुझे ये भी कहा कि अगर कहीं पर धन की इस वाले वर्क में अगर और दिक्कत पड़ेगी तो हम इसको जो है फिर एक्सटेंशन करेंगे और इसके लिए जो है एक्स्ट्रा आइटम जो भी होगा उसके लिए धन देंगे। तो उसके लिए मैं धन्यवाद। और समस्त धारचूला के लोग आज निश्चित तौर पे ये विश्वास कर रहे हैं कि आपदा से नए बरसात से पहले ये काम पूरा हो जाए। घाटी बगड़ शनि मंदिर के पास से पुलिस ने एक वारंटी अभियुक्त को किया गिरफ्तार। पुलिस अधीक्षक लोकेश्वर सिंह के आदेशानुसार न्यायालय से जारी गैर जमानती वारंटी अभियुक्तों की गिरफ्तारी हेतु चलाए जा रहे सघन अभियान के क्रम में उप निरीक्षक मीनाक्षी देव द्वारा न्यायालय से धारा 323, 504, 506 आईपीसी के अंतर्गत जारी गैर जमानती वारंट के अनुपालन में वारंटी अभियुक्त प्रमोद कुमार सल्यानी पुत्र कृष्णचंद्र सल्यानी निवासी बल्लाकोट जनपद पिथौरागढ़ उम्र 41 वर्ष को दबिश देकर घाटी बगड़ निकट शनि मंदिर के पास से बल्लाकोट में गिरफ्तार किया। अभियुक्त को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है। छात्र संघ ने विभिन्न समस्याओं के समाधान की मांग की, प्रमुख सचिव को भेजा ज्ञापन, आंदोलन की दी चेतावनी।
महाविद्यालय की 18 सूत्रीय मांगों को पूरा कराने के लिए छात्र संघ अध्यक्ष हेमराज पंत के नेतृत्व में छात्रों ने प्राचार्य डॉक्टर अतुल चंद के माध्यम से प्रमुख सचिव उत्तराखंड को ज्ञापन भेजा। छात्र संघ ने महाविद्यालय से सटी रेड क्रॉस की 52 नाली भूमि महाविद्यालय को हस्तांतरित करने, कॉलेज को पीजी का दर्जा देने, शिक्षकों की नियुक्ति, नए विषयों की स्वीकृति सहित 18 सूत्रीय मांगों के पूरा नहीं होने पर आंदोलन की चेतावनी दी है। भारतीय सेना ने GCOR की भर्ती प्रक्रिया में एक युगांतकारी और परिवर्तनकारी परिवर्तन किया है। भर्ती जो प्रक्रिया है अब 3 चरणों में या स्टेजेस में होगी। सबसे पहले चरण में अभ्यर्थियों को जॉइन इंडियन आर्मी वेबसाइट पे अपने आप को पंजीकृत करके अपना आवेदन पत्र डालना है और उसके बाद एक ऑनलाइन सामान्य परीक्षा प्रवेश परीक्षा यानी CE में भाग लेना है। CE के अंक के मुताबिक कुछ चुनिंदित अभ्यर्थियों को चरण 2 में भर्ती रैली के लिए रैली साइट्स पर बुलाया जाएगा, जहां पर उनका फिजिकल फिटनेस टेस्ट और फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा। और तीसरी प्रक्रिया में इनमें से चुनिंदित बच्चों का मेडिकल टेस्ट होगा, जो कि रैली के साइट पर ही होगा। अब से ऑनलाइन CE एग्जाम और फिजिकल फिटनेस टेस्ट के मार्क्स को जोड़कर ही मेरिट को बनाया जाएगा। ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो है वो कंप्यूटर बेस्ड है और वो एक बहुत ही सरल प्रक्रिया है। इन सभी प्रक्रियाओं का जो वीडियो है जॉइन इंडियन आर्मी वेबसाइट तथा यूट्यूब पर वीडियो लिंक्स उपलब्ध है, जिसको देखकर अभ्यर्थी पूरी प्रक्रिया को समझ सकते हैं और अपने आप ही अपने घर पे मोबाइल में बैठ कर अपने आप को पंजीकृत या आवेदन पत्र को जमा कर सकते हैं। सर, आप जहाँ पे भर्ती सेंटर बनाया गया है वो सिर्फ पिथौरागढ़ जिले के लिए या अन्य जिलों के भी अभ्यर्थी यहाँ पे प्रतिभा कर सकते हैं? यहाँ पर जो आपका परीक्षा केंद्र है, जब अभ्यर्थी 5 केंद्र डालेगा तो कोई भी अभ्यर्थी कहीं पर भी कोई केंद्र डाल सकता है और कंप्यूटर द्वारा सिलेक्ट किया जाएगा कि जो 5 परीक्षा केंद्र आपने चुने हुए उन्हीं में से किसी एक परीक्षा केंद्र को आपको नियुक्त किया जाएगा। तो ये कहना कि ये सिर्फ पिथौरागढ़ के वासियों के लिए ये सही नहीं होगा। जिसने जो ऑप्शन दिया है उन्हीं 5 ऑप्शंस में से एक उसको मिलेगा। सर, आपका शुभ नाम और पद? मैं आर्मी भर्ती कार्यालय पिथौरागढ़ का भर्ती निर्देशक कर्नल अमिया त्रिपाठी।